अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों ये देखिए सऊदी अरब में इस वक्त क्या हाल हुआ है, आप देख सकते हैं दोस्तों। तो ये है दोस्तों सऊदी अरब जीजान शहर में, आप देख सकते हैं दोस्तों कितना ज़बरदस्त पूरा हवा चल रहा है और मिट्टी उड़ रहा है ऊपर को। देखिए देखिए एकदम आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा दोस्तों, इतना तेज़ हवा चल रहा है। और हवा के साथ साथ में भी इधर मालूम ही है पूरा बालू मिट्टी भरा हुआ है, तो थोड़ा सा भी हवा चलता है तो जो उड़ने लगता है। लेकिन ये तो बहुत तेज़ है। दो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिए, वीडियो एंड तक देखें। दोस्तों ये देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त, और मौसम तो माशाल्लाह इतना प्यारा मौसम हुआ है, लेकिन बारिश नहीं हो रही है। ये बारिश का मौसम नहीं, एक से ये तूफ़ानी मौसम दिख रहा है, क्योंकि मिट्टी वगैरह उड़ रही, हवा चल रही है। आप देख सकते हैं दोस्तों कितना ज़बरदस्त मिट्टी उड़ रहा है। अभी तो कम हो गया, फिर भी दिख रहा है। आप वीडियो में देख सकते हैं आप, जो है कितना तेज़ जो है मिट्टी से दिखाई नहीं दे रहा है, जो है थोड़ा ही दूर पे दिख रहा है। तो दोस्तों ये है सऊदी अरब जीजान सिटी। ये देखिए इस साइड में, और अभी इस वक्त 4 बज रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि पूरा रात हो गया, शाम हो गई एकदम। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।